सतनाम श्री वाहे गुरु जी
पिछो करे पछतावे
नाल बिरती गुर चरना नाल लाल जीव जींदियां नूं कानू मारदा है जे कर मोयां नूं नहीं जिवाउण जोगा मिलियां रूहां नूं कानू विछोड़दा है मिलाउण जोगा दर्द आए सवाली नूं क छिड़कदा है जे कर पल्लियों खैर नहीं पाउण जोगा मोहम्मद पुटिया क्यों पतियां ते लक बदा जे कर नेकियां नहीं कमाउण जोगा जे कर नेकियां नहीं कमाउण जोगा ਨਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੁਗੋ ਜੁਗੇ ਅਟਲ ਚਵਰ ਛਤਰ ਤਖਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਮੁਬਾਰਕ ਚਰਨਾਂ ਅੰਦਰ ਸੁਭਾਇਮਾਨ ਹੋ ਕੇ ਸਾਲਾਨਾ ਗੁਰਮਤ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਦੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਪਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਰਹੀ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣੇ ਆਖਰੀ ਪੀਕ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਢਾਡੀ ਜਥੇ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਹੈ ਆਪ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨ ਦਾ। ਵੱਡਿਆਂ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਥਾ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸਰਵਣ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਕਵੀਸ਼ਰੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੇ ਪਾਸੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਵੀਸ਼ਰੀ ਵਾਰਾਂ ਸਰਵਣ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਰਵੀਂ ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਸ ਸਟੇਜ ਉੱਤੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਆ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਨਗਰ ਮੋਠਾਂ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਵਾਕਈ ਬੰਦਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਦਿੱਖ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਕਿੰਨਾ ਹੈ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆ, ਗਲੋਂ ਗਲਾਵਾਂ 'ਤੇ ਲਾ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਵੀ ਚਲੋ ਕੰਮ ਨਿਬੇੜੋ, ਮੇਲਾ ਹੀ ਆ, ਸਮਾਗਮ ਹੀ ਆ, ਕੰਮ ਨਿਬੇੜੋ, ਆ ਹੀ ਜਾਣਾ ਲੋਕਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆ ਜਾਣਾ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਖਿੱਚੇ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਮਾਇਆ ਦੇ ਕੇ ਨਵਾਜਿਆ ਹੋਵੇ, ਪ੍ਰਬੰਧ ਨੂੰ ਮਾਇਆ ਦਿੱਤੀ ਹੋਵੇ, ਉਗਰਾਹੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਣ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਏਡੇ ਸੋਹਣੇ ਦਰਬਾਰ, ਏਡੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸਟੇਜਾਂ ਸੱਜੀਆਂ ਹੋਣ, ਫਿਰ ਮਨ ਵਾਕਈ ਨਿਹਾਲੋ ਨਿਹਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਵੀਰਾਂ ਨੇ, ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਸੰਗਤ ਨੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕੰਮ ਇੱਕ ਅੱਧੇ ਦਿਨ ਦਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਅੱਜ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਮਹੀਨਿਆਂ ਬੱਧੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਉੱਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਸਮਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵਣ ਕਰ ਲਿਆ। ਬਸ ਸਮਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੀ ਆ ਅਤੇ ਸਮਾਂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਸਮਾਂ ਇੰਨਾ ਵਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ ਆ ਗੱਲ, ਅਤੇ ਉੱਧਰੋਂ ਘੜੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਦੇਣੀ ਆ ਵੀ ਕੰਮ ਸੰਕੋਚ ਦਿਓ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੋ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਕਰ ਦਿਆਂ। ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਜਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸੰਗ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਜੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਸੁਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾਏ।
क्योंकि मैं हुक्म यह होया है जून 1984 के घल्लूघारे तो बाद बहुत सारी सिख जवानी है जिहड़ी खाड़कू संघर्ष में आई उन्हां खाड़कू योधियां विचों किसी खाड़कू योधे की दास्तां जिन्हें सिख पंथ वास्ते बहुत वड्डी घालना घाली होवे संघर्ष कीता होवे उहदे जीवन विचों कोई दास्तां गुरु की संगत नाल सांझी करियो। मैं जतन करांगा कोई बुलारा स्टेज उत्ते खलो के यह गल नहीं कह सकता कि मैं जिहड़ी गल शुरू कर लगा मैं बड़ी पूरी सुना दित्ती है। असी अधूरे हाँ, गुरु का इतिहास पूरा है ते पूरे दी गल कोई अधूरा बंदा कदी नहीं कर सकता। इस करके ये संगत वड्डी है, गुरु की स्टेज बड़ी वड्डी है। सो मन बिरती एकाग्र करके बैठे हो, बहुत सावधान होके बैठे हो। वैसे भी गुरु की संगत विच सावधान होके बहना चाहिए। मैं नहीं कहता, सुखमनी साहब की पावन पवित्र ते इलाही गुरबाणी नूं पढ़ो। सच्चे पातशाह कहिंदे ने प्रभ की उस्तत करो संत मीत। किदां करिए जी? कहिंदे सावधान एकाग्र चीत, बिल्कुल सावधान होके। यह नहीं कोई लत्त एनू कड़ियां आने, लत्त एनू कड़ियां, कोई कितने गुरकी जाता, कोई मोबाइल चलाई जाता। साडा एक सुभा जहा बन गया ना भी कोई इधर नू न्याणा भज गया, कोई इधर नू न्याणा भज गया। वैसे भी साडियां बीबियां भैणां नू आदत है भी गुरद्वारे आ के न्याणे खुले जे छड्ड दईदे, भी जिवें अखाड़े च आए हुंदे आ। मैं बहुतियां थावां ते वेख्या भी ऐ खुले जे छड्ड देणे, भी हुण कोई नहीं परवाह। ते जे उत्तों कोई वेख लवे मेरे वर्गा कोई रागी ढाडी लंघे ते नाल ही ना दबका मार देना, बह जा बाबा मार दूगा। बाबे का तो पहला ही डर इन्ना पा तो उन्हें बाबे को सिखना की ही जाके। असल में इतने सावधानी की बड़ी लोड़ है। जो तुम सावधान होके बवोगे ना फिर घंटिया बदी बहन की लोड़ नहीं आते। कि टाइम बहना चाहिए? पातशाह कहते ने कबीर एक घड़ी आधी घड़ी आधी हों तैयार। तुम अद्धी घड़ी भी सावधान होके मन टका के बह गए तो घरों आया सफल हो जाना थोड़ा। सो वह मन टकाओ, हाजर नाजर गुरु तख्त उत्ते बैठा है, झोलियां भर के जाना, तुसीं खाली नहीं जाना क्योंकि यह गुरु बड़ा समर्थ है, इहदे सामने बैठा, इहदे बराबर असीं खलोते हैं, कदी खाली नहीं जावांगे। बस भावना जी बना के बैठे हो, भरोसा जहा बना के बैठे हो। जो भरोसे तो खाली जी होके बह जाइए ना, जो भावना तो हीने होके बह जाइए फिर आया ना आया एक बराबर ही होंगे। जो भावना लैके आ जाओ ना, श्रद्धा लैके आ जाओ, भरोसा लैके आ जाओ, फिर गुरु बरकताना नवाज के इथों तोरदा है। जोड़ो हाथ, चुकाओ सीस, मारो चौंकड़े, गज के फतेह बुलाओ ते आखो जी वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। जून 1984 का घल्लूघारा वापरदा है। उहदे शुरुआती कारण की ने, मैं उन्हां कारणां विच पवां ते शायद घंटियां बद्धी भी स्टेज उत्ते बोल जावां ते कारण नहीं दसे जा सकदे। असल विच जून 1984 दा घल्लूघारा कोई अचनचेत कहानी नहीं सी। इहदी प्लैनिंग 1947 तो तकरीबन पहलां हो चुकी सी ते इह गल पक्की सी कि एक ना एक दिन आवेगा जदों इस कौम दा टकरा इस सरकार दे नाल होवेगा, ते सरकार चाहुंदी सी साडा टकरा होवे। 47 हुई, सब तो वड्डा धक्का पंजाब नाल हुंदा। जिहड़े अज तख्तां दे उत्ते बैठे आ इन्हां ने किहड़े ठाणे च कुट खाधी आ, इन्हां दे वड्डिआं ने किहड़े ठाणे च कुट खाधी आ, गांधी ने कित्थे कुट खाधी आ ते नहरू वर्गिआं ने कित्थे कुट खाधी आ। सारी उम्र जहाजां दे झूटे लै छड्डे, कल्ला पंजाब उजड़िया, देश नहीं वंडिया गया। यह बड़ी वड्डी एक भुलेखे वाली गल है कि 15 अगस्त आई देश वंडिया गया, देश नहीं वंडिया गया, पंजाब वंडिया गया। अज भी पंजाब उधर साडा अपना ही आ, इन्हां दे डोबण च कोई कसर नहीं छड्डी। अगलिया ने गेट खोल के आख्या नहीं पंजाब ना डुब जे कि ताडे ही ना, फिर भी उन्हें नेड़े होके गल की। 10 लाख बंदा पंजाबियों ने मरवाया, 10 लाख बंदा 1947 की आजादी के नाँ के उत्ते। साडे गुरधाम उधर रह गए, गुरु नानक पातशाह का जन्म स्थान उत्थे रह गया। किड्डे किड्डे सोहणे सिख राज दीआं निशानियां असीं दुनिया नूं कहिंदे आ। साडे शेरे पंजाब ने 40 साल दुनिया का सब तो बेस्ट राज करके विखाया। लोकां दे पग्गां दे विच कोहे नूर हीरा हुंदा, शेरे पंजाब ने डौले ते बन्निआ सी डौले ते। उहदा कारण आ इक, शेरे पंजाब नूं गोरा पुछदा कोहे नूर हीरा वेख के। महाराजा साहब
ਇਹਨੂੰ ਕੋਹੇ ਨੂਰ ਹੀਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਇਹ ਡੌਲੇ ਤੇ ਬੰਨਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ, ਇਹ ਸਿਰ ਤੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਬੰਨਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਆ। ਤੇ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਵਾਬ ਪਤਾ ਕੀ ਸੀ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਿਸਟਰ ਜੇ ਇਹਦੇ ਲੋਕਾਂ ਅੱਗੇ ਮੱਥੇ ਟੇਕ ਟੇਕ ਕੇ ਕੋਹੇ ਨੂਰ ਹੀਰਾ ਲਿਆ ਵੇ ਫਿਰ ਤੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਬੰਨਾ, ਇਹਦੇ ਡੌਲਿਆਂ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਲਿਆ ਮਿੱਤਰਾ, ਡੌਲਿਆਂ ਤੇ ਬੰਨਣਾ ਵਾ। ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਜਿੱਦਾਂ ਲਈਏ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖੀ ਦੀ ਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੱਥੇ ਟੇਕ ਟੇਕ ਕੇ ਲਿਆ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਮੱਥਿਆਂ ਤੇ ਬੰਨਣਗੇ, ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਡੌਲਿਆਂ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਹੀਰੇ ਖੋਏ ਹੋਣਗੇ ਡੌਲਿਆਂ ਤੇ ਬੰਨ ਕੇ ਵਿਖਾਉਣਗੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਜ ਪਾਕ ਉਸ, ਤੁਸੀਂ 90% ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਵਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਉਦੋਂ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਮੈਡਲ ਤੁਹਾਡੇ ਗਲੇ 'ਚ ਪਾਇਆ। ਉਹ ਮੈਡਲ ਸੀ ਸਿੱਖ ਇੱਕ ਜਰਾਇਮ ਪੇਛਾ ਕੌਮ ਹੈ। ਜਰਾਇਮ ਪੇਸ਼ਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਖਾਨਾ ਬਦੋਸ਼, ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ। ਜਲਿਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਗ 'ਚ ਗੋਲੀਆਂ ਖਾਣ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ, ਫਾਂਸੀਆਂ ਦੇ ਤਖਤਿਆਂ ਤੇ ਝੂਲਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਅੱਗੇ, ਗਾਇਬ ਗਾਏ ਸਿਰ ਦੇਣੇ ਹੁਣ ਤੇ ਪੰਜਾਬਣ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਅੱਗੇ। ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਮੈਡਲ ਤੁਹਾਡੇ ਗਲੇ 'ਚ ਪੈਂਦਾ ਸਿੱਖ ਜਰਾਇਮ ਪੇਛਾ ਕੌਮ ਨੇ। ਫਿਰ ਪਾਣੀਆਂ ਦੀ ਵੰਡ ਹੋਈ, ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਵੰਡ ਹੋਈ, ਕੱਟ ਵੱਢ ਕਰਕੇ ਸੂਬਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਸੂਬੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੱਲੇ ਪਾਈ ਗਈ। ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਸੂਬਾ ਥੋੜਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਲਿਖਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਦਿੱਲੀ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬ ਆ। ਪਰ ਦਿੱਲੀ ਬੈਠਾ ਹਾਕਮ ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਵੀ ਜੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਡਾਂਗ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਖੋਹ ਲੈਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹਰਿਆਣਾ ਰੱਖ ਲਿਆ, ਹਿਮਾਚਲ ਰੱਖ ਲਿਆ, ਅੱਧਾ ਕੁ ਵੱਢ ਕੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਸਾਲ ਆ ਗਿਆ 1975 ਦਾ, ਮੈਂ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਪੁਆਇੰਟ ਕਹਿਣੇ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ। 1975 ਵਿੱਚ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਲਾਈ, ਚਿੱਟੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਹੋਊ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਾਰਾ ਦੇਸ਼ ਸੁਸਰੀ ਵਾਂਗ ਸੁੱਤਾ, ਪਰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਨੂੰ ਜੇ ਫੇਲ ਕੀਤਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨੀ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਫੇਲ ਕੀਤਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਹ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਸੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਅੜਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਵੀ ਇਹੋ ਭੁਲੇਖਾ ਪਾਲ ਕੇ ਬੈਠੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਅੜਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਜ਼ੀਰੋ ਕੀਤੀ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨੇ। ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਿਹੜ ਸੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਅੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਐਨ ਜ਼ੀਰੋ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਬਹਿ ਗਈ ਵੀ ਇਸ ਕੌਮ ਨੂੰ ਮਾਰ ਮਾਰਨੀ ਆ, ਵੱਡੀ ਮਾਰਨੀ ਆ, ਐਂ ਟਿਕਾਣੇ ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮਾਰਨੀ ਆ। ਇਹਦਾ ਘਟਨਾਕ੍ਰਮ 1984 ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਕੇ ਬੰਨਿਆ ਗਿਆ। ਕੱਲੀ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦੋਸ਼ੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਸਟੇਜਾਂ ਤੋਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਆਖੀ ਜਾਈਏ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਆਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਰਨੀ ਦਾ ਫਲ ਉਹਨੇ ਭੁਗਤਿਆ ਹੈ, ਪਰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਹੱਲਾਸ਼ੇਰੀ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਬਾਂਦਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖੋ ਲਾਲ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਅਡਵਾਨੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਮਾਈ ਲਾਈਫ ਮਾਈ ਕੰਟਰੀ। ਅਡਵਾਨੀ ਖੁਦ ਮੰਨਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਇੰਨਾ ਦਮ ਥੋੜਾ ਰੱਖਦੀ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਾ ਲਿਆ। ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ 'ਚ ਜੁਰਤ ਭਰੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਭਰੀ, ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਮੈਡਮ ਕਰ ਹਮਲਾ। ਵਾਜਪਾਈ ਅਟਲ ਬਿਹਾਰੀ ਵਾਜਪਾਈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਖਲੋ ਕੇ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੂੰ ਦੁਰਗਾ ਦੇਵੀ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਦਿੰਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਦੁਰਗਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਾਕਸ਼ਾਂ ਦਾ ਸਿਰ ਫਿਆ। ਇਹ ਅਡਵਾਨੀ ਤੇ ਵਾਜਪਾਈ ਹੋਣੀ ਉਹੋ ਹੀ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਾਡੀ ਪੰਥਕ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕਈ ਸਾਲ ਕੇਂਦਰ 'ਚ ਭਾਈ ਵਾਲੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਭੱਜੋਗੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਨੇ? ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦੋਸ਼ੀ ਸੀ। ਅਸਲ 'ਚ ਸਾਰੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਰਾਜ ਭਾਗ ਲੈਣਾ ਹੈ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਲੋੜ ਪਵੇ ਤੇ ਤਖਤ ਵੀ ਢਾਉਣਾ ਪੈ ਜਾਵੇ, ਲੋੜ ਪਵੇ ਤੇ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖਤਮ ਕਰਾ ਦਿਓ। ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀਆਂ ਤੇ ਸਾਡਿਆਂ ਨੇ ਪਾਈਆਂ ਨਾ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਕੋਈ ਲੁਕੀ ਛੁਪੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ। ਚਿੱਠੀਆਂ ਨਸ਼ਰ ਨੇ, ਮੀਡੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਿੱਠੀਆਂ ਛਪ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਕਿਹਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਇਹਦੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਲਿਖਿਆ। ਪੜ੍ਹੋ AR ਦਰਸ਼ੀ ਨੂੰ, ਉਹ ਲਿਖਦਾ ਸਿੱਧਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਦੀ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨਾਲ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ 30 ਮਈ ਨੂੰ। ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਕੱਤਰ ਸੀ ਉਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮਹਿਕਮਿਆਂ ਦਾ, AR ਦਰਸ਼ੀ, ਉਹਦੀ ਕਿਤਾਬ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਜਾਂਬਾਜ਼ ਰਾਖਾ, ਉਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਿਓ। ਖੈਰ 1984 ਨਿਬੜ ਗਈ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਵਾਂ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਯੋਧੇ ਦੀ ਦਾਸਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣ ਲੱਗਾ, ਖਾੜਕੂ ਸੰਘਰਸ਼ ਦਾ ਉਹ ਯੋਧਾ। ਜਦੋਂ 1984 ਵਾਪਰ ਗਈ, ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਬਦਲਾ ਲੈ ਲਿਆ ਸੂਰਬੀਰਾਂ ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ
सरकार ने एक प्लैनिंग की कि इस कौम की जवानी जिन्ना ज्यादा जलील करो किया जाता है, जलील करके इन्हों नकारे कर दौ, जीरो कर दौ, इन्हों की सोचने शक्ति खत्म कर दौ। पर सरकार नू की पता ही पानी आ लोगों जिंदगी देता है, पर जे कूकर च पा के उत्तों ढक्कन दे के थल्यों अग बाली जाओगे धमाका देना करना ही करना। एक ना एक दिन बंदे की सड़े जानते बाहर निकलनी सी। सरकार ने लक बन लिया, आखिरकार पंजाब की जवानी ने हाथों च हथियार चुके, जबरदस्ती चुकाए गए। पंजाब की जवानी इस राह से वक्री गल नहीं सी पैना चाहती, पर सरकार चाहती सी भी नुकसान किया जाए इन्हों का। चिट्टियां दाड़ियां प्यों दियां जदों ठाणियां च रुलियां, मावां दियां चिट्टियां चुन्नियां ठाणियां च रुलियां गईयां, खेतां चों चुके गए मुंडे, बसां चों लाए गए मुंडे, स्कूलां कालजां चों फड़े गए मुंडे, ते रोई दे पुलां ते लिया के, नहरां दे पुलां ते लिया के उन्हां दे सिर दे विच बंदूकां दे बट मार मार के, बूटां दे ठुड मार मार के उन्हां नूं कीता गया खत्म। ते हरीके दियां नहरां रुड़ियां जांदियां सी उन्हां दिनां च पंजाब दी जवानी दे नाल, जिन्हां वास्ते कदी राजस्थान भी हाथ खड़े करके कहिंदा सी पंजाब वालेओ इन्ने बंदे रुड़ रुड़ आउंदे तुहाडे। असल चो सारे खाड़कू नहीं सी, उह खाड़कू कह के घरां तों मावां दे पुत चुके गए सी। इनू कहते नसल कुछी। उन्होंने दिनों भाई जसवंत सिंह खालड़े ने 25,000 मुंडियां दी लिस्ट बना के सरकार अगे रखी सी भी आ माझे दा, कल्ले माझे दी उन्हें गल की थी सी, आ माझे दा तरन तारन गुरदासपुर अमृतसर यह माझा बैल्ट का वो 25,000 मुंडा है जिहड़ा सरकार ने खाड़कू कह के मारिया है, जो कि इन्हां चों बंदा खाड़कू कोई नहीं हैगा जी। इस तों हिसाब ला लो सरकार की नहीं कर सकती। एक पीढ़ी साड़ी खाड़कू कह के ना खत्म की, एक पीढ़ी साड़ी जहाजा ते चाड़ के बाहर कढ़ी गई। तुसीं इस गल का गुस्सा ना करो, दुआबे च बैठे हो तुहाड़े इत्थे दुआबे च दिने दवान ते आ जाइए ना, ते सानू पग वाला बंदा ही नहीं लभदा राह पुछण वास्ते भी किसी को राह पुछ लीए भी इस पिंड नूं राह किहड़ा जांदा। 70 लाख की कोठी अगे खलो जाइए तो अगले बन्नों भैया निकल आउंदा, कहां जाओगे सरदार जी, तुही उत्थे ट्रक चला चला खुस जाना, तुही उत्थे दिहाड़ियां कर करके खुस जाना, तुहाडियां 80-80 लाख दियां कोठियां दे भइयां ने मालक बन जाना। होश करो पंजाबीओ, किहड़े राह पै गए जे तुसीं। घट्टो घट अपनियां जायदादां ते सांभो, अपनियां जमीनां ते सांभो। इन्ने बेगैरत हो गए सी जिहड़ा पंजाब नूं बचाउण वास्ते तुहाडे वड्डे चरखड़ियां ते चढ़ गए, उबल दियां देगां च उबल गए। तुसीं यूपी बिहार के भाइयों नूं अपनियां जगीरां जायदादां दे गए, तो इहदा बाबा बंदा सिंह बहादुर दे सके नहीं होए फिर इहदा मतलब। जायदादां दे बाबा बंदा सिंह बहादुर ही दे के गया सी ना, अपना 4.25 साल का पुत उहने शहीद करा लिया, तुहानूं जमीनां दे मालक बनाया, तुसीं जमीनां च गुजर दे बढ़ा दे राजस्थान चों लिया के तुसीं भइए बिठा दित्ते, ते आप तुसीं उत्थे कहिंदे जिहीं इत्थे सरदार हुंदे आ, जाओ जुग जुग जाओ, पर आ मिट्टी ना छड्यो, इस मिट्टी नूं पक्की वफादारी सांभ करो। किन्ना क जोर लग जांदा जे साल बाद सारा टब्बर एक गेड़ा पंजाब दी धरती नूं मार जावे, की हो गया सानूं, की हो गया, ये प्लैनिंग आ। एक पीढ़ी खाड़कू कह के मार दिओ, एक पीढ़ी जहाजा ते चाड़ के बाहर कर दिओ, ते तीजी पीढ़ी तुहाडे वेंदियां वेंदियां खत्म होण डई आ। नालियां ते रूड़ियां ते रुल के चिट्टे दे टीके ला ला के मुंडे मरन डे आ, इह तीजी पीढ़ी आ चिट्टियां दाड़ियां वाले दे वेंदियां वेंदियां खत्म हो गई आ तीजी पीढ़ी। अहीं मुछां नूं तां दई फिरदे, अहीं कहिंदे बदलाव आ गया। कहदा बदलाव आ गया? बदलाव फोड़े ते लाउणा सी इहो जिहा, इहो जिहे बदलाव नूं असीं की करना सी? पग्गां दे रंग बदले आ, बंदियां दे नां बदले आ, करतूतां नहीं बदलियां। करतूतां जिद्दां दियां पहलियां दियां सी, उहो ही करतूतां नवें करी जांदे आ। इह तुहाडे सके नहीं। फिर पंजाब की जवानी ने आख के हथियार चुके, सरकार वालों हुक्म होया कि पिंडा चो मुंडे चकाओ, ते जेड़ा बंदा जिन्ने वद मुंडे मरवाऊगा ओडा वड्डा रैंक लऊगा। आओ बटाले तो जो श्री हरगोबिंदपुरे नूं जाइए, अगले बन्ने पिंड आ जांदा टडियाला। टडियाला पिंड टडियाले दे विच इक मुंडा रहिंदा है, परिवार दे विच उहदा नां आ सुखविंदर सिंह, उहनूं लोकी पप्पू गोरा कहिंदे आ। पप्पू उहदा छोटा नां है, रंग बड़ा गोरा चिट्टा सी, उहनूं गोरा कहिंदे आ। मैं उहदे घर विच उहदे परिवार विच वी आ प्रसंग सुनाया सी, सामने मर्द दी मां बैठी सी उहदे नाल, जिद्दन मैं प्रसंग सुना के आया सी। भाई पप्पू गोरा दम दमी टकसा
टकसाल दे नाल संबंध रखता से, खाड़कू नहीं सी, दमदमे टकसाल नाल संबंध रखता से। गुरबाणी का अखंड पाठ ही बहुत वधिया सी, गल चिट्टा चोला सिर ते नीली दस्तार गुट ते कड़ा श्री साहिब उत्तों दी। एक दिन उह साइकल दे उत्ते जावे अपने घर वाले पासे नूं ते अगले बन्नो एक पुलिस दी जिप्सी नंगी, उस जिप्सी दे विच उस इलाके दा SSP बैठा, इहदा नाम आर पी सिंह तीजा। तीजे ने नाल खलोते अफसरां नूं आखिया, मुंडिया नूं आखिया वी आह कौण जांदा होए, कहिंदे जी हुणे पता कर लैंदे आ, छामां नूं रिपोर्ट दित्ती जी, इह पिंड टडियाले का रहने वाला सुखविंदर सिंह पप्पू गोरा है। भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरे नूं पुलिस ने पहले दिन चुकिया, इंटेरोगेशन च लै आंदा, रज के कुटिया। पिंड दी पंचायत तगड़ी होके पई ते पप्पू गोरे नूं छड़ा लिया। यह भी दौर तुसीं वेख्या 84 तों लैके 95 तक, जदों हल्के कुत्तिया वांगू सिस्टम तुहाडे पिंडां च घूमदा सी, ते जिहड़ा बंदा एक वारी जिप्सी च बह गया पिंड वाले तगड़े होए ते छड़ा के लए आउण, कहिंदे चढ़दे वेखे सी उतरदा कोई कोई टावा हुंदा सी, उहनां जिप्सियां च खपा दित्ते जांदे सी। भाई सुखविंदर सिंह नूं पिंड वाले छड़ा लिया। हुण तीजे दिन पुलिस ने आ जा करना। एक दिन भाई पप्पू गोरा कोठे ते बैठा, अमृत वेला होया सी, जां उहने पिंड वाले पए दे उत्तों जिप्सी मुड़दी वेखी, ते जिप्सी मुड़न दे सार उहनूं पता लग गया वी पुलिस मैनूं फड़ना। उदन पहले दिन उहने कोठे तों छाल मारी ते खेतां दे विचों भज्जा। इह पहला दिन सी जदन भाई पप्पू गोरा भगौड़ा होके निकल गया, फिर उह वापस नहीं आया। भाई पप्पू गोरा खाड़कू सफां दे विच रल गया। बाबे जुगराज सिंह तूफान तों बाद श्री हरगोबिंदपुरे के इलाके च जे किसी मर्द का नाम बड़ी शिद्दत नाल लिया जाता है, वह भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरे का लिया जाता, अज भी लिया जाता है। भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरा हुण खाड़कू सफा च आ गया। थोड़े दिनों के माझे की खाड़कू सफा में रीढ़ की हड्डी बन गया। लोग उहदा जस गाउण लगे। उन्हें अपने खाड़कूआं वास्ते कुछ निजम सैट किए। वह निजम की सी? वह निजम के दौरान कहिंदा है कि जिहड़े घर दे विच असीं जल पाणी छकण जाणा, जे कोई छका दे जिद्दां दा छका दे छक लैणा है, कोई खाड़कू स्पैशल तौर पर मंग नहीं करेगा भी सानू आ बना के दिओ, किसी का वहीकल नहीं खोया जाएगा। तो तीजी गल सब तो ज़्यादा अहम सी, जिहड़े घर विच जाणा है सरसरी निगाह पै जाए, तो वक्री गल 100 वारी पै जाए, पर जान बुझ के निगाह चुक के किसी की धी भैण वाल नहीं वेख्या जाएगा। जो आ निजम सैट होए तो इलाके च पप्पू गोरा पप्पू गोरा हो। समय की सरकार भाई पप्पू गोरे नूं लभन लगी। उन्हां दिनां दे विच एक खाड़कू नूं शहीद किया गया, भाई तरसेम सिंह नूं उस इलाके विच उन्हूं शहीद किया गया, जिद्दन उहदा भोग पैणा सी ना, उहदे भोग दे उत्ते बड़ा वड्डा कट्ठ होया, ते भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरा भी भेस वटा के उस कट्ठ दे विच पहुंचिया, सामने बैठा सी ग्रंथी सिंह भोग पाउंदा सी। इहने जदों CRP दीआं जिप्सियां आईआं, CRP दी जिप्सी दे विचों एक ASI निकलिया, इहदा नाम आ कश्मीर सिंह। जुल्म दी इंतहा सी, उहने भोग पा रहे ग्रंथी सिंह नूं हजूरीए तों फड़िया, महाराज दी ताबिया तों धू के थले सुटिया, कुट कुट के उस ग्रंथी सिंह दियां लत्तां तोड़ दित्तियां। यह सारा कुछ लोगों के विच होया। भाई पप्पू गोरा दूरों वेंदा सी, अखां च पानी आ गया, तो सच्चे पातशाह नूं हाथ जोड़ के कहिंदा, महाराज मेरी जान भावें हुणे कढ ला, भावें घड़ीक नूं कढ ला, ते भावें कल कढ ला, एक अरदास सी मरन तो पहला पहला ऐस कश्मीर सिंह की छाती च गोलियां मैं मारनियां, बस सीधी गल मैं मारनी। भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरा हुण जदों खाड़कू सफां विच आया, बड़े दिन लंघ गए कमाद च बैठे, ना टाइम पास कीता, घेरे वध गए पुलिस दे, इहदे दो साथी आ भाई प्रेम सिंह ते भाई दलजीत सिंह। एक दिन बैठिया बैठिया भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरे ने आख्या, बहादुरो मां नूं मिले नूं बड़े दिन हो गए, मेरा जी करदा मां नूं मिल के आईए। नाल बैठे बहादुरां ने आख्या, जथेदार जी ताड़ी मां च ते साड़ी मां च किते कोई फर्क है, मिलाउने आ। दिन सी 26 जनवरी का, 26 जनवरी 1992 रात का वक्त, तिन्ने सूरबीर कमाद विच्चों निकले ते खेतां दी वटे वट तुरे जांदे ने, वटे वट तुरे जांदे ने,
12 बजे तो बाद तरीक बदल गई, तरीक आ गई 27 जनवरी। जब भाई पप्पू गोरे ने अपने घर का दरवाजा खड़काया, मां ने दरवाजा खोलिया, वह मां मैं वेखी आ, उस मां के मैं दर्शन किए, अजे की गल मैं थोड़े सामने कर लगा, उसके सामने मैं इतिहास 2-3 बारी बिने किया। मां ने दरवाजा खोलिया, भाई पप्पू गोरे ने नीवे होके मां के पैर हाथ लाया, तो मां ने सिर ते हाथ रख के सुभा के मुताबिक असीस दे के आख्या पुत जिंदा रहो। ते भाई पप्पू गोरा हस के कहिंदा मां आशीर्वाद ओ दे जड़ी निभणी आ, ओ जिंदा ते कोई नहीं रहना, आशीर्वाद दे पुत शहीद हो जावे। मां ने पोली जी पटोकी गल ते मार के आख्या अंदर नंग। इन्हें चिर नूं मगर आउंदे खाड़कुआ ने मत्था टेकिया, दरवाजा बंद कर दिता। रात दे 2-2:30 बजे सी जब भाई पप्पू गोरा अपनी मां दे कोल अंदर जाके बह गया। जनवरी का महीना, कहर की ठंड वर्गी। मां ने आख्या पुत कुछ खाएगा? भाई पप्पू गोरे ने आख्या मां 5 दिन हो गए कमाद च बह के टाइम पास किया वा, गन्ने चूप के गुजारा किया वा, पर रोटी हुण नहीं खानी, क्योंकि जे रोटी खाधी तो चुल्हे च अग बलनी आ, अज वर्गे गैस सिलेंडर थोड़ा है, चुल्हे च अग बलूगी, धुआं उड्डेगा, जो धुआं उड्डिया तो लोग फिर ध्यान देणगे वी इन्हां दे घर अद्धी रात किहड़ा आ गया। मां कुछ नहीं छकना, मां कहिंदी पुत बह, 3 गलासां च ठंडा ठार दुध लैके आई, 3 सूरबीरां ने दुध पीता। तो भाई पप्पू गोरे ने उठ के अपनी मां नूं कुट के जफ्फी पा के आख्या मां पता नहीं मन इदां क्यों कहिंदा, शायद अंतम जफ्फी होवे साडी। मां हस के कहिंदी पुत जफी पाऊंगी मैं, तेनू जरूर पाऊंगी, अंतम नहीं। भाई पप्पू गोरा कहिंदा मां समय दा की पता, पर शहादत बड़ी जरूरी आ। इनी गल कह के मां नूं मत्था टेक के तुरन लगे, ते मां कहिंदी पुत चले किथे हो? भाई पप्पू गोरे ने मुड़ के आख्या मां चले बहुते दूर नहीं है, पर तेर तों दूर ते नहीं चले, पर कुछ गल्लां गुप्त चंगियां हुंदियां ने, किथे चले आ, किहदे कोल चले आ। घरों बाहर निकल आए, खेतां दी वटे वट तुरे जांदे ने, वटे वट तुरे जांदे ने, अगे अगे भाई पप्पू गोरा तुरिया जावे, ते मगरों भाई दलजीत सिंह आवाज मार के कहिंदा जथेदारा थोड़े दिन होया एक गल दिमाग च रड़कदी आ, भी अहीं जिथे जाने आ CID पहलां पहुंची हुंदी आ, पुलिस पहलां पहुंची हुंदी आ, ऐ जापदा भी साडे मगर कोई लगा वा, जापदा। भाई पप्पू गोरे ने आख्या कोई गल नहीं, थोड़े दिन नगाओ, बंदे दी शांति जरूर करांगे। इदां करद्यां करद्यां कुछ किलोमीटर ते एक पिंड आ जांदा करनामा, टडियाला ते करनामा पिंड आमो सामने आ, दोवें इधर टडियाला वटे वट खेते खेत तुरे जाइए, अगले बन्ने पिंड करनामा आ जांदा है। पिंड करनामे विच तिन्ने जाने आ गए, ते पिंड करनामे विच इन्हां दी इक पक्की ठार सी जिथे अगे पिछे भी आउंदे सी, उस घर दा दरवाजा खड़काया, ते उस घर दा दरवाजा भी एक माई ने खोलिया, सवेर दे 4 बज चुके सी। माई नूं मत्था टेकिया, दरवाजा बंद कर दिता। माई कहिंदी पुत की छकोगे? भाई पप्पू गोरे ने आख्या माई अजे कुछ नहीं छकना, दिन थोड़ा जिहा चढ़ लैण दे, इहदे इशनान कीत्यां नूं बड़े दिन हो चले आ, पहला वारी वारी इशनान कर लैने, नाले शस्त्रां की सफाई कर लैने, शस्त्रां की सफाई भी कोई नहीं की, हाँ थोड़ा जा दिन चढ़ूगा फिर कुछ ना कुछ छक के असीं जल्दी चले जाना, बहुता चिर बहना नहीं। भाई प्रेम सिंह, भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरे नूं कहिंदा जथेदार जी तुसीं आराम कर लो, मैं इशनान करके नाले ते बाणी पढ़ूंगा ते नाले शस्त्रां दी सफाई कर लूंगा। भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरा आराम कर लग पिया, दूजे नंबर दे उते भाई दलजीत सिंह लेट गया। इधर भाई प्रेम सिंह इशनान करन वास्ते नलके वल वधिया, ते जिहड़ी गल इन्हां ने वटे वट खेतां ते कीती सी ना कि साडे मगर कोई बंदा लगा, ए असल विच इन्हां दे मगर बंदा पिंड टडियाले तों लग गया सी। वो वटे वट पिंड करनामे तक आ गया, उन्हें घर च घूम फिर के वेख्या भी आ घर आ, इस घर च खाड़कू बैठे आ, उन्हें अपना स्कूटर स्टार्ट किया ते बटाले आ गया। SSP RP सिंह तेजे दे घर दी डोर बैल वजाई, संतरी बाहर निकलिया, वो सामने अपने खासम खास टाउट नूं वेख के कहिंदा किधर? वो कहिंदा तेनूं कुछ नहीं दसना, साहब नूं सद के लिया। RP सिंह तेजा बाहर आके खलोता, अपने टाउट नूं वेख के कहिंदा किवें? ते टाउट हस के कहिंदा पप्पू गोरा लभदे जे ना? कहिंदा हाँ।
ਕਹਿੰਦਾ ਪੱਪੂ ਗੋਰਾ ਲੱਭ ਗਿਆ ਜੀ। ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਬੈਠਾ, ਕਿਹੜੇ ਘਰ ਬੈਠਾ, ਕਦੋਂ ਜਾਣਾ, ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਜਾਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਬਸ ਨਿਕਲਣਾ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦੇ ਅਜੇ 5 ਵਜੇ ਨੇ। ਭਾਈ ਪੱਪੂ ਗੋਰਾ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਸਮੇਤ ਪਿੰਡ ਕਰਨਾਮੇ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਬਟਾਲੇ ਤੋਂ ਆਰ ਪੀ ਸਿੰਘ ਤੇਜਾ ਪੁਲਿਸ ਲੈ ਕੇ ਕਰਨਾਮੇ ਪਿੰਡ ਤੇ ਚੜ੍ਹਾਈ ਇੰਜ ਕਰ
बार सारी संगत सीस चुका के आखो नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाने सरबत दा पला। सी आई डी वाले बंदे ने आरपी सिंह तेजे नूं आख्या जनाब तुसी पप्पू गोरा लभदे हो। ते आरपी सिंह तेजा हस के कहिंदा मेरा सब तो वड्डी सिरदर्दी अज दे युग अंदर पप्पू गोरा ही है। ते आवाज मार के सूरबीर दी बाबत आरपी सिंह तेजा कहन लगा जे लभ जावे ते मूंह मंगिया इनाम दे देंगे। सी आई डी वाला कहिंदा भी तैयारी करो, देरी ना करो, बंदा निकल ना जाए, मैनू घर का भी पता जो ने कदों आना कदों चले जाना है कुछ पता नहीं लगना। इन्हे चिर नूं छिया थाणिया की पुलिस कट्ठी करके बुलट प्रूफ ट्रैक्टर लैके पूरा लाम लश्कर लैके आरपी सिंह तेजा पिंड करनामे वल नूं वधिया। पिंड करनामे वल नूं ढाई कीती ते इधरले पासे भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरा इशनान कर चुका सी ते बाणी पढ़ रहा सी। बाणी पढ़द्या पढ़द्या ने बाणी की समाप्ति करके जपजी साहब समाप्त करके माई नूं आवाज मारी जिहड़ी माई घर च सी। भाई पप्पू गोरा कहण लगा माता अगे आउने होने दे ते जी बथेरे हुंदे अज घर च कुसकदा ही कोई नहीं, किधर गए आ सारे। माई कहण लगी पुत सारे रिश्तेदारी च विआह वा ते विआह वेखण गए आ, घर च सिर्फ तीन जी आ, मैं आ, आओ छोटा जा साडा दोता सुता है ते नाल दे घर दे विच मेरी वड्डी नूह आ। हुण उस घर दा एक नक्शा समझो, मान लो आ दो घर आ, इस घर के अंदर वड्डी नूह रहिंदी आ, कहानी सौखी समझ जो कि इस घर के अंदर वड्डी नूह रहिंदी आ, उस बन्ने छोटी नूह रहिंदी आ ते माई छोटी नूह वाले पासे आ। घर का एंट्री गेट इको ही आ, घर दे विच कंध वज्जी आ, एंट्री गेट इको ही आ, पर फर्क इना है कि वड्डी नूह का दरवाजा उत्थे जाके छोटी नूह के घर वल खुल जाता तो उतों फिर एंट्री गेट तो बाहर निकल जाते। घर का मुख दरवाजा इको आ, घर च कंध वज्जी आ, एक बन्ने वड्डी नूह आ, एक बन्ने छोटी नूह आ, माई छोटी नूह वाले पासे रहिंदी। भाई पप्पू गोरे ने आख्या माई की कर दी, उन्हें आख्या मैं थोड़ा जा दिन पुत चढ़ लवा, मैं आलू उबाले आ ते परौंठे ला दिनी आ तुहानू, फिर तुसीं छक के चले जाणा। इन्ने चिर नूं बड़े जोर दे नाल पिंड च कुत्ते भौंके ते दोता निका जा भज्जा फिरदा है, काम कराउंदा है नाल माई दे। माई ने आख्या पुत कोठे चढ़ के वेख कुत्ते क्यों भौंकदे आ। वह बच्चा कोठे ते पौड़ी ना चढ़िया ते यकदम थले उतर आया। माई कहिंदी की होया, वह बोलिया कख ना। माई रवा रवी उस पौड़ी दे नाल चढ़ी ते जदों ने उत्तों दी जाके वेख्या चार चुफेरे पिंड दे खाखी ही खाखी दिसी। माई भज के थले आई, भाई पप्पू गोरे दे सामने आके कहिंदी पुत पिंड नूं घेरा पै गया, किसे ने मुखबरी कर दित्ती आ। भाई पप्पू गोरे ने अपने खाड़कू जोधियां नूं आख्या बहादुर राती कहिंदे हां शहीदियां मिल जाण, लगदा टाइम आ ही गया है, शस्त्र सांभो आपो अपने तैयारियां करिए आपो अपनी। इन्ने चिर नूं पिंड दे स्पीकर विचों गुरद्वारे चों अनाउंसमेंट होई भी पिंड नूं पुलिस दा घेरा पै गया, खबर मिली आ कि पिंड दे विच खाड़कू लुके आ। हर घर दे विच सिर्फ एक बजुर्ग माई जां बजुर्ग बापू रहेगा, बाकी सारा पिंड सरकारी स्कूल दी ग्राउंड विच आ गया। इन्ने चिर नूं वड्डी नूं माई वाले पासे आई, उन्हें जांदिया जांदिया अपने घर नूं जिंदरा मार के चाबी माई नूं दे दित्ती। ते माई कहिंदी धीए आ दोते नूं भी लैके चली जा, मैं कल्ली इस घर च रहिंदी आ, मैं कल्ली इत्थे रहिंदी आ। हुण माई उत्थे खलोती आ, दरवाजा वड्डी नूं दा बंद आ, माई छोटे वाले पासे खलोती आ। हुण छोटे वाले पासिओं ही ते सी आर पी ने अंदर वधना वा, आर पी सिंह तेजे ने अंदर वधना वा, अंदरले बन्ने तीन खाड़कू बैठे आ जां वड्डे वड्डे पैर पुटदा। आर पी सिंह तेजा सीधा माई दे विहड़े च आ धमकिया, माई अजे कोई गल करदा, आर पी सिंह तेजे ने धाड़ करके चपेड़ माई दे मूंह ते मारी। माई डिगदी डिगदी तीन बाजियां खा चुकी सी। माई दे सराहणे जाके आरपी सिंह तेजा कहिंदा बुरड़िए, यह लैंग्वेज सी उस वक्त दे सिस्टम दी साडियां मावां प्रति, एवें नहीं जवानी ने हथियार चुके। बुरड़िए जवाई कित्थे तेरी, कित्थे लकाए जवाई अपने? वो कहिंदी जनाब कौन? अच्छा आलू वाले प्रशादे तू उन्हां नूं ला ला के खवावें ते सानू पुछे कौन? और जिहड़े जवाई अंदर वाले खाड़कू अंदर वाले कित्थे ने? वो कहिंदी जनाब अंदर ते कोई नहीं हैगा। कहिंदा कोई गल नहीं लभ लैनी।
आरपी सिंह तेजा अपने बंदियां नूं कहिंदा मुस्तैदी ना अंदर वधो, कली कली नुक्कर फोलो, बंदे इत्थे हैगे खाड़कू अंदर ने। सीआरपी अंदर नूं वधी, अंदर जाके उन्हां घर दा कला कला तीला तीला छान मारिया, पर खाड़कू अंदर है ही ना, है अंदर आ पर सीआरपी नूं अंदरों लब्भा कख ना। उन्हां ड्रम वेले कर दिते कणक वाले, पेटियां वेलियां कर दित्तियां कपड़िया वालियां, तूड़ी वाला अंदर वेख, आओ वेख, आ वेख, मथे ते खुरकदा खुरकदा आरपी सिंह तेजा घरों बाहर निकलिया। अगले बन्ने टाउट कहिंदा जनाब कोई नुक्कर छुट गई तुहाडे कोलों, मैं पक्की निगाह रखी बंदे ते बाहर आए नहीं, बंदे अंदर ने, तुसी किते ना किते गलाई गलती कर आए हो। अजे माई सुख का सह लैंदी सी वी बंदे चले गए, पुलिस चली गई, जां आरपी सिंह दूजी वार वेड़े दे विच आ धमकिया, कहिंदा कोई जगह नहीं छुटनी चाहिए। हुण पुलिस ने दूजी वार कला कला नुक्कर नूं वेख्या, कले कले कोने नूं वेख्या, नाले सिर खुरकदा आरपी सिंह तेजा कहिंदा भी धरती निकल गई जां बंदे समाने चढ़ गए, बंदे अंदर कहिंदे आ ती बंदे गए कहड़े बने। आखिरकार वह गुस्से विच घरों बाहर निकलन नहीं वाला सी, जां ऐस बन्ने जिहड़ा वड्डी नूं दा घर आ उहनूं जिहड़ा जिंदरा वज्जा सी उहदा ध्यान उत्थे पिया। वो कहिंदा आ घर किहदा, माई कहिंदी जी मेरी वड्डी नूं दा, इहदी चाबी कित्थे आ, जिंदरा कित्थे तोड़े नूं। माई ने बहाना मार के आखा ना जनाब मेरी नूं ना बनदी नहीं, तुसीं पिंड दा सरपंच लै आओ, नंबरदार लै आओ, जिंदरा तोड़ दिओ मेरे वल्लों, मैं जिंदरा तड़वा दिया, कल नूं मेरे गल आके पवे गल चंगी नहीं होवेगी। आरपी सिंह तेजा अपने बंदियां नूं कहिंदा जिंदरा तोड़ दिओ, उन्होंने जिंदरा तोड़िया। हुण इधर दी तलाशी करके जिंदरा तोड़ के दरवाजा खोल के पुलिस वाले दूजे घर आ गए, उन्हें दूजे घर का भी तीला तीला कर दिता, कलपिया आरपी सिंह। वो घरों बाहर निकलिया, वो कहिंदा गलत इनफॉर्मेशन आ, डाउट कहिंदा जनाब गलती हो नहीं सकती, बंदे अंदर जे, कहिंदा हद हो गई आ, घर केड़ा एडा वड्डा है, तू कहिंदा बंदे अंदर वड़े आ। वो कहिंदा जनाब दूजी वार दोबारा जाओ, दूजी वार दोबारा जाओ, बंदे अंदर वड़े आ। आरपी सिंह तेजा तीजी वारी वेड़े च आ गया, माई नू वालां तों फड़ के कहिंदा कित्थे आ जवाई तेरे। हुण माई नू भी बैठी नू समझना लगे भी खाड़कू गए किहड़े बन्ने, अंदर ही ते हैगे सी। हुण माई खुद हैरान है भी मैं अंदर नहीं जांदी, डरदी, कुदरती गल है गोलियां च कौन बंदा एडा दिल कड्ढे। माई सोचदी भी मैं दे अंदर गई नहीं, बंदे अंदर सी। उन्होंने दोवां घरां दी तलाशी लै ली पर खाड़कू लब्भे नहीं, खाड़कू धरती च वड़े आ कि समाने चढ़िया है कित्थे। हुण तीजी वारी सीआरपी ने दोवां घरां दी तलाशी दोबारा नवें सिरों कीती, जदों तीजी वारी तलाशी करके पुलिस निकलन लगी ना, आरपी सिंह तीजा पता नहीं की कहिंदा, कहिंदा अंदर जाके वेखो एक आखिरी हल्ला मार के आओ। हुण जिधरले बन्ने माई खलोती सी सीआरपी वाले चौथी वार अंदर वधे, अंदरले बन्ने कुछ गोलियां दे राउंड वेड़े च कमरे दे विच खिलरे हुए उन्हां नूं दिसे। आवाज मार के सीआरपी वाला कहिंदा जनाब बंदे यहां ही है, वह किते नहीं गए, बंदे किते नहीं भजे। हुण तुसीं आखो कि बंदे गए किधर, असल चो जिहड़ा घर आ ना बाहरले बन्ने ते दरवाजा सांझा ही आ, जिहड़ा घर आ घर दे कमरे दे विच वी एक निक्की जी खिड़की बनी आ, ते उधर भी अलमारी आ, ते उधर भी अलमारी आ। जदों तलाशी इधर होई ओ अलमारी धू के पासे करके ते माई दे दूजे घर जा वड़े, वड्डी नूं वाले पासे जा वड़े। जदों तलाशी करद्या करद्या सी आर पी इधर आई, ओ अलमारी धू के दे इधर जा वड़े। ए लुकण मीची चार वारी खेडी खाड़कुआ ने, हुण जदों चौथी वार गए काली काली विच उन्होंने जो अपने शस्त्र चुके दे कुछ राउंड उन्होंने को धरती से डिग पे, जिथों सीआरपी नूं पता लग गया भी हां बंदे इत्थे ही आ। बाहर खलोती माई नूं भी पता लग्या भी खाड़कू इधर भी जांदे आ ते उधर भी जांदे आ, इहदा मतलब हुण सीआरपी वाले मेरे वाले बन्ने खलोते आ ते खाड़कू वड्डी नूं वाले पासे चले चुके आ। माई ने छेती दे नाल नवां जिंदरा लभ्या ते ओ मगरले बन्ने वड्डी नूं दे घर नूं जिंदरा मार दिता। ते आरपी सिंह हस के कहिंदा, तेजा हस के कहिंदा माई
खोल जंदरा। माई कहती मैनू नहीं पता, मैं नहीं खोल सकती। दलेरी किड्डी वड्डी आ माई की, कहती मैं तो नहीं खोल सकती, मेरे को तो खुलना ही नहीं। आर पी सिंह तेजा कहता माई जंदरा तो तू ही खोलेगी। हुण खाड़कू ज्यों तुरे ते बाहरला जिहड़ा वड्डी नूंह दा दरवाजा सी उहदे सामने बैठे आ भाई पप्पू गोरे दे मोढ़े दे उत्ते जीपीएम आ। जीपीएम मतलब जनरल परपज मशीन गन, जिहड़ी एक वारी चले ते सत्थर विछाई जांदी सी। उह माई जंदरा खोलन लगी, सामने खाड़कू लुके ते खाड़कुआं नूं फटियां वाले दरवाजे दे विचों माई दिसी। भाई प्रेम सिंह कहिंदा जथेदार जी उधरले बन्ने में सी आर पी खलो गया, इत्थे तेजा आप आके खलो गया, करिए कारवाई पाइए मारिए हल्ला ते निकल जाइए जिथे निकलिया जांदा। हुण खाड़कू दा किरदार किड्डा वज्जा है। भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरा कहिंदा मैनू मरना परवाना पर नजायज माई मर जानी साडे हत्थों, क्योंकि माई राह च खलोती आ। ये वो मावां जिहड़ी आलू वाले प्रशादे साडे लई बना रही सी, हुणे साडे लई लंगर तैयार कर रही सी। मर जाइए तो सौ वरी मर जाइए, पर मेरा मन नहीं कहिंदा भी मैं गोली चलावां ते पहली गोली कितें माई नूं वजे। हाँ कलगी वालिया जे कितें खेड रचावें ते माई माड़ी जी पासे कर हां विचों, फिर दसीए इन्हां नूं मुकाबला करीदा। कहिंदा माई हुण घबराई, जिंदरा खोले, चाबी उहने दो वार जिंदरे च पाई ते चाबी तिलक के पासे गई। आर पी सिंह तेजे ने माई नूं वालां तों फड़ के आखा चल पुरड़िए घरों बहर। जदों ने आखा चल पुरड़िए घरों बहर, माई भज के बहर हुई ते भाई पप्पू गोरे ने आखा ओ बहादुरो सुन ली जे कलगी वाले ने साडी, माई हो गई जे पासे होना, माई चली गई जे, हुण साडा राह साफ आ। नाल दे कहन लगे करना की आ, कहिंदा ओ करना जिहड़ा अज तक किसे ने कीता ना होवे। इह मुकाबले बणाउंदे ना इहनां नूं दसणा पुत मुकाबला हुंदा की आ, मुकाबला करीदा किद्दां, मुकाबलियां च बंदे मारीदे किद्दां ते मरवाईदा किद्दां बंदियां नूं, इह दसांगे। आर पी सिंह तेजा आप जिंदरा खोलन लगा ते भाई पप्पू गोरा कहिंदा वी मैं कंध दे नाल नाल हो के ते दरवाजे लागे चले जाणा है। जिन्ने चिर नूं इहने कुंडा खोल के दरवाजा खोलणा है ना, मैं इहदे तों पहलां लत मार के ते बूआ इहदे वल नूं खोल देणा है। इहदे कुदरती गल है वी तुसीं बूआ खोलो ते तुहाडा बूआ खोलण तों पहलां पहलां अगले बन्ने बच्चा बूआ खोल देवे जां कोई होर बूआ खोल दे, तुसीं इक वारी ते डर के पछाण होणा ना वी बूआ किन्ने खोल दित्ता। भाई पप्पू गोरा कहिंदा वी इह बूआ खोले, इस तों पहलां लत मार के बूआ मैं बाहर नूं खोलना, बस उह दो तीन सकिंट मिलने आ, इन्हां ने एक वारी ते पछाण नूं होणा वा, बस पछाण हो लैण दिओ, फिर इन्हां नूं दसांगे वी करीदा किद्दां ऐ। उधरले बन्ने भाई पप्पू गोरा कंध दे नेड़े आया, आर पी सिंह तेजा जे जिंदरा खोल चुका सी, उह कुंडा खोले, उस तों पहलां लत मार के पप्पू गोरे ने दरवाजा बाहर नूं खोलिया। सी आर पी वाले भज के पछाण होए, मर्द ने मोढ़े ते रख के जीपीएम करके गुरु कलगीधर पातशाह नूं याद, जिवें वेड़े च दरी विछी हुंदी है ना सी आर पी वालियां दे सत्थर वेड़े दे विच इंज विछिया।
घर दे वेड़े वेच आए ते मौत ने भंगड़ा पाया फिर वेड़े दे वेच। जो जनरल परपज मशीन गन वेड़े दे वेच घूमी ना एक बारी मौत ने भज भज के सी आर पी वालों जफियां पाइया ते पहली गोली जिहड़ी सी आर पी सिंह तीजी की छाती च वजी जख्मी होके धरती ते डिग पिया मर्द अगे होया तेजे की छाती ते पैर रख के कहिंदा तेजिया गोरा लभदा हां ना आ खलोता ही गोरा तेरे सामने उठ जे मार सकदा ते मार। इन्नी गल कह के उन्हें आर पी सिंह तेजे की छाती छाननी बना दिती। हुण वेड़े दे विचों सी आर पी भजी ते तिन्ने सूरवीर बहादुर सत श्री अकाल दे जयकारे लाउंदे वेड़े विचों बाहर नूं आए सारे पिंड च हाल दुहाई मच गई मुकाबला शुरू मुकाबला शुरू। जदों मुकाबला शुरू दा नां सुणिया ते सी आर पी वाले एक करी जदों पछां नूं भजे ते एक जिपसी पछां मोड़दियां मोड़दियां बैक करदियां करदियां उह जाके ते जिपसी रुख दे विच वज्जी ते रुख दे नाल अड़की। अगला वेड़ा खाली वेख्या मैदान खाली वेख्या भाई पप्पू गोरा कहिंदा बहादुरों खेतां वल नूं भज्जो। हुण दो अगे अगे भजे जांदे आ मगर जथेदार भज्जा जावे जदों जथेदार ने पछां मुड़ के वेख्या जथेदार कहिंदा बहादुरों रुक जो मेरी अरदास काम आउण लगी जे आओ जिहड़ी जिपसी रुख ना अड़ी उस जिपसी दे विच कश्मीर सिंह बैठा जिन्हें ग्रंथी सिंह दीआं लत्तां तोड़ियां है वह मैं अपना काम ते घर आवां जांदिआं जांदिआं मैनूं कवर फायर दिओ। सूरबीर भज के जिपसी दे नेड़े आया मुकाबला कीता कश्मीर सिंह नूं कालर तों फड़ के धरती दे उत्ते सुट्टिया उहने तरले पाए दुहाइयां पाइयां भाई पप्पू गोरा कहिंदा पापिया ग्रंथी ने तेरा की विगाड़िया सी खाड़कू दे भोग उत्ते दीआं लत्तां तूं तोड़ियां सी ना उह तरले कढ़दा रहा तेरे तूं गुरु महाराज की बेअदबी कीती तैनूं रोकिया किसी ने ना तेरे पापां दा घड़ा भर चुका है। मर्द ने जीपियां मोढ़े ते पाली माउजर कढ़ के उहदे मत्थे दे विच गिण के गोलियां मारियां ते नाल ही आख्या दाता वाह तेरे रंग नजारे आ हुण मैनू भी लै जा छेती चंगी गल है शहादत दा वक्त आ गया है। हुण तिन्ने सूरबीर जदों खेतां नूं भजे सी आर पी वाले दे किल्यां दे हिसाब नाल पिछे रह गए। अगले बन्ने इक चबच्चे विच होम गार्ड दा इक सिपाही लुकिया सी डरदे मारे दे कोलों गोली चली ओह गोली सीधी आके भाई पप्पू गोरे दे गोडे ते वज गई। जदों गोडे ते आके गोली वजी गोडा टुट गया मर्द धरती ते डिगा ने छेती दे नाल अपनी दस्तार लाई दस्तार अद्धी पाड़ के उन्हें अपना फट बन्निया बाकी दस्तार उन्हें सिर दे उत्ते लपेट ली। प्रेम सिंह ते दलजीत सिंह नूं मोढ़ा दे के खेतां वल नूं भजे ते मर्द नूं वट दे ओले लई के बह गए। भाई दलजीत सिंह ते प्रेम सिंह वल वेख के भाई पप्पू गोरे ने आख्या बहादुरों हुण मैं भज ते सकदा नहीं ना मैं भजन जोगा ना मैं देश की कोई सेवा करन जोगा ना तुहाडे काम आउणा हाँ लड़ूंगा तू तुसीं निकल जाओ आओ मगरले बन्ने कमा दिया छामा पैण वालियां। वेखो सवेर की जंग शुरू हुई दुपहर का टाइम टपा चुकी सी हुण तक क्योंकि खाड़कुआ ने सी आर पी माई दे घर ही बड़ी ज्यादा हंबा दित्ती सी तुसीं ओह खेतां नूं निकल जाओ फिर मैं वेखदा की बनदा है। तीन रॉकट लैंचर आ भाई सुखविंदर सिंह पप्पू गोरे दे कोल जदों दो चले तीजा चलिया बुलट प्रूफ ट्रैक्टर हुण किल्लियां दे हिसाब नाल पछाण उड़े क्योंकि डर बड़ा है रॉकट लैंचरां दा भी कित्थों तक मार करनगे हो सकदा देखो किन्ने क होण। जदों खाड़कू दी इस दहाड़ नूं वेख के सी आर पी वाले होर पिछे होए ते भाई दलजीत सिंह कहन लगा जथेदारा तैनूं छड्ड के जाणूं जी ते नहीं करदा ते नाल लै जाने आ कोई गल नहीं एक बारी खेतां च वड़ जाने आ फिर वेखी जाऊगी जिहड़ी होगी। भाई पप्पू गोरे ने आखिया जिद नहीं करी दी जे तुसीं जथेदार मानदे जे ना मैनूं फिर जथेदार दा कहना ते इहो ही आ वी पछाण नूं मुड़ जाओ मैं जिन्ने जोगा हैगा तुहाडे नेड़े इहनां नूं ते नहीं ढुकण दिंदा एक बारी कमाद च वड़ जाओ ड्रेन पार कर जाओ उन्नै चिर नूं सूरज डुब जाणा है ठंड बहुत है धुंद पै चुकी आ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭ ਨਹੀਂ ਸਕਣਗੇ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ ਤੇ ਪੰਥ ਦੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸੇਵਾ ਕਰਿਓ। ਭਾਈ ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਨੇ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਹੰਝੂ ਲਿਆ ਕੇ ਆਖਿਆ ਜਥੇਦਾਰਾ ਘੁੱਟ ਕੇ ਜੱਫੀ 'ਤੇ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਸਨ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਜੁਗ ਜੁਗ ਪਾਓ ਜੱਫੀਆਂ ਹੀ ਪਾਉਣੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਇਆ ਸੁਣ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋਇਆ ਭਾਈ ਪੱਪੂ ਗੋਰੇ ਦੀ ਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤ ਉਹਨੂੰ ਠੰਡਾ ਦੁੱਧ ਪਿਆਉਂਦੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕੋਠੇ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖਿਆ। ਕਦੀ ਉਸ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਿਓ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮਿਲਿਆ ਵੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ
ਉਹ ਮਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਤਰ ਰਾਤੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮਾਂ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸੀ ਮੇਰੀ ਜੱਫੀ ਆਖਰੀ ਵਾਕੇ ਜੱਫੀ ਹੋਊਗੀ। ਪੱਪੂ ਗੋਰਾ ਖੁਦ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮਾਂ ਐਂ ਜਾਪਦਾ ਜਿਵੇਂ ਆਖਰੀ ਜੱਫੀਆਂ ਪੈਣ ਡਿਆਂ। ਵੇਖੋ ਸ਼ਹੀਦ ਕਦੀ ਮਰਦੇ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਹੀਦ ਅਮਰ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਬੋਲ ਸੱਚ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਆ। ਸ਼ਹੀਦ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਭਾਈ ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਥਾਪੜਾ ਦੇ ਕੇ ਜਥੇਦਾਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਬਹਾਦਰਾ ਪਛਾਣ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਆਹ ਵੱਡੇ ਹਥਿਆਰ ਲੈ ਜਾਓ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਚਿਰ ਲੜ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਘੇਰਾ ਵੱਡਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੇ ਹਥਿਆਰ ਜਿੰਨੇ ਛੋਟੇ ਹੋਣਗੇ ਓਨਾ ਹੀ ਆ। ਉਹਨੇ AK-47 ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਲਈ। ਭਾਈ ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜਥੇਦਾਰ ਦਾ ਹੱਥ ਚੁੰਮਿਆ, ਜੱਫੀ ਘੁੱਟ ਕੇ ਪਾਈ। ਇੰਨੇ ਚਿਰ ਨੂੰ CRP ਵਾਲੇ ਵੀ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਸੂਰਬੀਰ ਆਖਰੀ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾ ਕੇ ਤੇ ਕਮਾਦ ਵੱਲ ਨੂੰ ਭੱਜੇ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਮਰਦ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਲਾਲੀਆਂ ਆਈਆਂ, ਉਹਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਪਈ ਗੈਰਤ ਦੀ ਤਿਉੜੀ। ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ AK-47 ਚੁੱਕ ਕੇ ਰੱਖੀ ਵੱਟ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਗੁਰੂ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਆਖਿਆ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੇਰਾ ਤੁਝ ਕੋ ਸੌਂਪ ਤੇ ਕਿਆ ਲਾਗੇ ਮੇਰਾ ਗਗਨ ਤਮਾਮਾ ਬਾਜਿਓ, ਪਰ ਉਹ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਘਾਓ ਖੇਤ ਜੋ ਮਾਂਡਿਓ ਸੂਰਮਾ ਅਬ ਜੂਝਣ ਕੋ ਦਾਓ। ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਸੂਰਬੀਰ ਬਹਾਦਰ ਹੋਇਆ ਮੈਦਾਨੇ ਜੰਗ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ। ਫੱਟ ਵੱਜਾ ਏ ਗੋਡਾ ਟੁੱਟਾ ਏ ਲਹੂ ਲਹਾਣ ਤੇ ਲੱਥ ਪੱਥ ਹੋਇਆ ਭਾਈ ਪੱਪੂ ਗੋਰਾ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ CRP ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜਿਵੇਂ ਕਰਦਾ ਏ ਉਹਨਾਂ ਲੜਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰ ਦੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਚ ਢਾਡੀ ਜਥਾ ਹੇ
ਨੂੰ ਚੜਾ ਕੇ ਬੇੜੇ ਮੌਤ ਦੇ ਸੋਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਭੌਰੇ ਉਡਾਰੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੀਆਂ ਹਿੰਦੀਆਂ ਬਹਾਦਰਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਜੀ ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬੰਨੇ ਸ਼ਾਮਾਂ ਦਾ ਸੂਰਜ ਅਸਤ ਹੋਇਆ ਭਾਈ ਪੱਪੂ ਗੋਰੇ ਦੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚੋਂ ਖੂਨ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਹਿ ਚੁੱਕਾ ਸੀ ਕਿ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗੋਲੀ ਚੱਲਣੀ ਬੰਦ ਹੋਈ ਤੇ ਭਾਈ ਪੱਪੂ ਗੋਰੇ ਦਾ ਸਰੀਰ ਸ਼ਾਂਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀ ਪਰ ਸੀ ਆਰ ਪੀ ਵਾਲੇ ਡਰਦੇ ਅਜੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਾਂਦੇ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਪੱਪੂ ਗੋਰੇ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਇੱਕ ਟਰੈਕਟਰ ਲੰਘਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਹੈਗਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਫਿਰ ਸ਼ਨਾਖਤ ਵਾਸਤੇ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਮਾਤਾ ਰਾਤ ਪੁੱਤ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਦਾ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਵੇਂਦੀ ਸੀ। ਉਹ ਮਾਈ ਵੱਟੇ ਵੱਟ ਤੁਰੀ ਆਵੇ, ਮਾਂ ਸੀ ਫਿਰ ਵੀ ਮਾਂ ਦੀ ਮਮਤਾ ਤੜਫ ਕੇ ਬੁੱਲਾਂ ਤੇ ਆਈ। ਉਹਨੇ ਬੜਾ ਮਨ ਬੰਨਿਆ, ਬੜਾ ਹੀ ਮਨ ਬੰਨਿਆ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਪੁੱਤ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਗਈ ਤੇ ਸਬਰ ਦਾ ਬੰਨ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਧਲੰਮ ਕਰਕੇ ਆ ਡਿੱਗੀ, ਲੰਮ ਕਰਕੇ ਆ ਡਿੱਗੀ। ਮਗਰੇ ਬਾਅਦ ਸੀ ਆਰ ਪੀ ਨੇ ਗਾਲ ਕੱਢ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਬੁਰੜੀਏ ਇੱਕ ਨੂੰ ਰੋਨੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਛੇ ਠਾਣੇ ਵਿਹਲੇ ਕਰਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤ। ਵੇਖ ਕਿਸੇ ਕਿੱਲੇ 'ਚ ਦੋ, ਕਿਸੇ 'ਚ ਚਾਰ, ਉਹ ਛੇ ਪਏ ਜਾਂ ਉਹ ਅੱਠ ਪਏ, ਉਹਨੇ ਸਾਡਾ ਰਹਿਣ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਸੀ ਖਾੜਕੂ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਇੱਕ ਯੋਧੇ ਵੀਰ ਬਹਾਦਰ ਭਾਈ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪੱਪੂ ਗੋਰੇ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਦਾਸਤਾਂ। ਇੱਕ ਅਸਲੀ ਮੁਕਾਬਲਾ, ਮੁਕਾਬਲੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਣਾਏ ਸਰਕਾਰ ਨੇ, ਨਕਲੀ ਬਣਾਏ, ਪਰ ਅਸਲੀ ਮੁਕਾਬਲੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੋਏ ਨਾ, ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਨਾਸਾਂ 'ਚੋਂ ਧੂੰਆਂ ਕੱਢ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਖਾੜਕੂ ਯੋਧਿਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੱਸਿਆ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੌਮ ਹਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਕਹਿੰਦੀ ਆ 1.25 ਲੱਖ ਸੇ ਏਕ ਲੜਾਊ ਤਬੈ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਨਾਮ ਕਹਾਉ। ਸਮੇਂ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਆ, ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਮੁਆਫ਼ੀ। ਧੰਨਵਾਦ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸਨਮਾਨਯੋਗ ਸੰਗਤ ਦਾ, ਸਮੁੱਚੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ, ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਜ਼ੀਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੋਣਾ ਦਾ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਟੇਜ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸਨਮਾਨਯੋਗ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦੇ ਕੇ ਨਵਾਜਿਆ, ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ। ਸਾਊਂਡ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਾਈਵ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਕੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਲੰਗਰ ਹਾਲ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਜੋੜਿਆਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਥਾਂਏ ਪਾਉਣ। ਬਾਹਰ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸਾਡੇ NRI ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੇਖ ਰਹੇ ਆ, ਮਾਇਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਆ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਅਰਦਾਸ ਆ। ਪਰ ਜਾਂਦਿਆਂ ਜਾਂਦਿਆਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਆ, ਪੰਜਾਬ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ, ਗੈਰਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾ ਕਰੋ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਆਇਆ ਕਰੋ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਸਾਲ ਦਾ ਇੱਕ ਪੱਕਾ ਟੂਰ ਰੱਖੋ, ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਜਾਂਦਾ। ਔਖੇ ਸੌਖੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਜੇ, ਪਰ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨਾ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ। ਜਦੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅੱਧੇ ਕਦੋਂ ਆ ਜਾਣ, ਅੱਧੇ ਕੱਗੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਆ ਜਾਣ, ਰੌਣਕਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਪਿੰਡ ਆਬਾਦ ਰਹਿਣਗੇ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਹੀ ਰਹੂਗਾ, ਕਿਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਬਾਕੀ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ ਜਾਇਓ, ਪੱਕੇ ਪੈਰੀਂ ਨਾ ਕੁਝ ਵੀ ਛੱਡਿਓ, ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਮੰਗ ਕਰੇਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ। ਸੋ ਧੰਨਵਾਦ, ਇਹ ਜਥਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰੀ ਢਾਡੀ ਜਥਾ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਪਦਮ, ਪਿੰਡ ਖਾਪੜਖੇੜੀ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਭਾਈ ਹਰਸ਼ਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕੋਮਲ, ਭਾਈ ਓਮਕਾਰ ਸਿੰਘ ਗਹਿਰੀ, ਸਰੰਗੀ ਮਾਸਟਰ ਭਾਈ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਆਪ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਦਾਰੇ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਂ। ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਮੁਆਫ਼ੀ, ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਆਗਿਆ, ਤੁਰੰਤ ਅਸੀਂ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਚਾਲੇ ਪਾ ਦੇਣੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਵੇਰ ਦਾ ਦੀਵਾਨ ਔਬਾਗੇ ਪੁਰਾਣੇ ਲਾਗੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਲਾ ਕੇ ਮੁੜ ਕੇ ਮਾਨਸੇ ਨੂੰ ਗਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਤੱਕ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਸਾਡੇ ਕਾਰਜ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਕਰੀਬਨ ਪਿਛਲੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਦੋ ਦੋ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਗਲਾ ਉਸ ਮਾਰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਥਕੇਵਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਅਜੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਸਾਊਂਡ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਧੰਨਵਾਦ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਅਜੇ ਅਸੀਂ 30 ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਚੱਲਣਾ ਹੈ, ਦੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਦੀਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰਨੀਆਂ ਹੈ। ਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬੇਹੱਦ ਮਾਣ ਬਖਸ਼ ਦਿਓ, ਸਨਮਾਨ ਬਖਸ਼ ਦਿਓ, ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ। ਬੁਲਾਓ ਫਤਿਹ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।